Amanda! Amanda! You better not be! Not in my house! Fuck you, Michael! Go away! I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife in my own bed? Michael, go away! No, I'm sorry, bro. She said you had... Yeah, koi randi gara hai! Nahi aa sakte tum mere ghar mein! Really sorry, bro. I'll comp the session. I promise. You are dead, man! Fuck! Dead! Come here! Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. You! Stop it! What's up, man? Get out of my way. Michael, calm down. What the fuck is going on? Nothing happened. It was a misunderstanding. You fucked a brick in my bed. Bullshitting. It wasn't like that. You in? Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this. Just don't kill him! Oh, fuck. मैं कहानी आपको बताता हूँ, एक सेकंड रुकिए आप लोग। गलत साइड ले लिया है मैंने फिलहाल तो बात में, इसलिए मैं आप लोग से बात करता हूँ, एक मिनट रुकिए। I need a rocket launcher. मुझे पहले इन लोग उसको पकड़ लेने दो जो भागा है ना अभी आप लोग के सामने। वो टेनिस कोच था, मैं आप लोग को शॉर्टकट में बता देता हूँ। कोच था और उसका अमेंडा के साथ चक्कर चल रहा था जैसे कि आपने देखा, और माइकल ने उसको रंगे हाथों पकड़ लिया। और फ्रैंकलिन उस टाइम पे आ पहुँचा स्पॉट पे, और फ्रैंकलिन और माइकल जो कि एक दोस्त से भी ज़्यादा बड़े भाई हैं, तो दोनों भी जा रहे हैं उसको पीछा कर रहे हैं। देखते हैं क्या होता है, क्या कहानी है, भी कुछ पता नहीं। इतना ट्रैफिक है आज सिटी में। और ये कार जो फ्रैंकलिन लेके आया वो दो कौड़ी की कार है, इस कार को चलाने में बिल्कुल ही मज़ा नहीं आ रहा है, और बिल्कुल स्पीड नहीं है यार इसकी। देखो ना तो मोड़ने में इसको प्रॉपर मोड़ रही है, ना तो भाग रही है। पता नहीं कौन सा थोड़ा सा ट्रक लेके आया ये। फिलहाल जो भी है लेकिन हमें इसी से काम चलाना पड़ेगा। तो अमेंडा का चक्कर चल रहा था उसके टेनिस कोच के साथ, और हमारे माइकल दी सेंटा ने उसको रंगे हाथों पकड़ लिया। उसके पीछे वो देखो ऊपर खड़ा हुआ है वो, देखो उसके मैं बताता हूँ। रॉन्ग आइडिया, अभी बताता हूँ तुम्हें रॉन्ग आइडिया। तो नमस्कार देवियों और सज्जनों, आप लोग का स्वागत है चर्ची पांडा यूट्यूब चैनल के एक नए एपिसोड में। और आज हम लोग खेलने हैं ग्रैंड थीफ ऑटो 5 का एक नया एपिसोड। लास्ट एपिसोड हम लोगों ने देखा था डैडी लिटिल प्रिंसेस की माइकल का पूरा खानदान ही ऐसा है क्या। लास्ट एपिसोड में उसकी बेटी पता नहीं कहाँ गुलछर्रे उड़ा रही थी, और आज उसकी बीवी पकड़ी गई है टेनिस कोच के साथ। तो देखते हैं आगे क्या होता है, लेट्स सी। अभी हम लोग आए हैं सिर्फ बदला लेने के लिए, इसको मजा चकाने के लिए, और वो हम करके रहेंगे। There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there. You finna pull his deck down? Yeah, whatever. I told you I comped the session, bud. Well, there were a lot of freaking sessions, bud. I'm thinking you were working on more than just her backhand. Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better. Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face! Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down. Oh, I hope it is, bud. We hooked up, man. You come in tomorrow. भाई ये माइकल फ्रैंकलिन पूरा घर आने वाले हैं, ये कौन है? इसके तो मल्टीपल लोगों के साथ चल रहे हैं। My bad. Seriously, how fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker! Dude, Michael is into pure gusse mein aaj. Aaj pura kaand hone wala hai, dosto. You got the wrong idea, pal. Oh, bhai saab, usne to ghar pe hi band diya hai wo rope. Lagta hai ek puri ghar ko uda denge. Ooh, hasta la vista, baby. Aao, aayega maza. ये चलो खींचो खींचो खींचो
माइकल डी सेंटर से जो पंगे लेगा उसके साथ तो यही होने वाला है, और पूरा घर गिरा दिया हम लोगों ने उसका। I think you put a little more than a deck down. That's a foolish man who builds his house on sand, baby. Hey, man, I don't think my boy Matthew was thinking truck when he wrote that shit. भाई इसने पूरा घर गिरा दिया, कोई आया नहीं बाहर। चलो मुझे क्या करना, लेट्स गोड़ियों पर होम। Mr. DeSanta, what the hell? That's not my house. Bullshit. Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there. Give me a board. Oh, shit. You're a dead one. Green light. Green light. Martin Madrazo, give you green light. Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified. तो अभी आपने सुना टेनिस कोच ने क्या बोला, उसने बोला ये उसका घर था ही नहीं, वो बस यहाँ छुपा हुआ था, और जो घर था मार्टिन मतराजो का था। अब मार्टिन मतराजो कौन है? तो मार्टिन मतराजो एक माफिया है, जैसे कि अभी फ्रैंकलिन ने बोला। ओ शिट, अब तो बहुत ज्यादा पंगे होने वाले हैं। हम लोगों ने गलती से टेनिस कोच का घर समझ के मार्टिन मतराजो का घर उड़ा दिया। लेट्स सी, अभी हम लोग अपने घर चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। हमें लगता है कि इस गेम में अब कहानी का ट्विस्ट अलग ही होने वाला है, क्योंकि हम लोगों ने पंगे ले लिए हैं माफिया से, क्योंकि उसका हम लोगों ने पूरा घर उड़ा दिया गया है। तो अब शायद वो बदला जरूर लेगा, वो हमें देखना होगा कि कैसे क्या होने वाला है ये गेम। ओहो हो, पीछे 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 पड़ चुके हैं गुंडे। ओ शिट, इस गेम में ना तो कोई कॉमेडी होगी, ये गेम पूरा सीरियस होने वाला है दोस्तों। तो बने रहिए इस गेम प्ले वीडियो में एंड तक, क्योंकि आज मार्टिन मद्रासो द माफिया से हम लोगों ने पंगे ले लिए हैं टेनिस कोच के चक्कर में, और ये पूरा कांड हमारी अमेंडा के चक्कर में हुआ है, स्त्री के चक्कर में। अगर स्त्री के चक्कर में आप रहेंगे तो यही सब होता रहेगा। अभी फिलहाल हमें अपनी गाड़ी को भगाना है किसी भी तरह करके, अभी पीछे गुंडे पकड़े हुए हैं। तो हमें अभी लोग से पीछे छुड़ाना है, देखते हैं कब तक। तो हमने उन्हें काफी पीछे छोड़ दिया, हमने जंप मार ली। ओ शिट, अभी कोई पीछे नहीं छोड़ा, पीछे पड़े हुए हैं भाई साहब। ओ शिट, ओ शिट, मारो भाई। ओ जी, गाड़ी सही थी, इस गाड़ी को उठा लेते तो पीछे। ओ शिट, ये गेम तो काफी इंटेंस होता जा रहा है दोस्तों। Can you see them? Are they still back there? We got a book, man. Go. अभी भी वो लोग पीछे पड़े हुए हैं। ये मार्टिन मद्रासो के आदमी पीछे लग चुके हैं, मतलब कि वो टेंस को सही बोला था, ये उसका घर नहीं था, और हम लोगों ने गलती से मार्टिन मद्रासो का घर उड़ा दिया है। लेट्स सी, हास्ता ला विस्ता। बहुत बढ़िया, बस पीछे ना आ जाए वो लोग भी। लेट्स सी, पीछे पड़े हुए, पीछे अभी भी हैं साले, पीछे वो लोग भी कम नहीं है किसी से। ओह शिट, रोक के इन्हें भी गोली चला दें क्या? पर फ्रैंकलिन बोल रहा है कि ये लोग को पीछे छोड़ना पड़ेगा, मतलब कि लड़ने का कोई मतलब नहीं है। तो भाई जा तो रहा हूँ, फ्रैंकलिन ने दिमाग ले लिया, मैं शॉर्टकट सोच रहा हूँ कहीं से निकल जाऊँ जिससे कि वो लोग देख ना पाए। अच्छी, अरे बेटी, लगता है वो लोग को पीछे छोड़ दिया हम लोगों ने, लगता है हम लोगों ने पीछे छोड़ दिया है। लेट्स सी, ओके, दो मिनट के लिए शांति, दो मिनट के लिए शांति चाहिए मेरे को, क्योंकि
अभी हम लोगों ने जो पीछा छुड़ाया है उन लोगों से, बहुत ज़्यादा इंटेंस हो चुका था। मार्टिन मद्रासो के आदमी हम लोग के पीछे पड़ चुके थे और हम लोगों ने गलती से मार्टिन मद्रासो से पंगा ले लिया। अब कहानी बदलने वाली है। लेट्स सी, अभी अपने घर चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। लेट्स सी। गाड़ी लेकिन दो कौड़ी की है यार, ये गाड़ी अच्छी होती है हम लोग बहुत पहले पीछे छुड़ा लेते हैं। Sound kind of manly. You just been greenlit by the Mexican underworld ambassador to Los Santos. Trust me, we handled it. Whoever the fuck Martin Madrazo is, I've known worse. We just had all. Martin Madrazo के बारे में आप लोगों को मैं बताऊंगा। इस गेम में मार्टिन मद्रासो का एक रोल है जो कि माफिया का किरदार निभाता है और लॉस सेंटोस में उसका अच्छा खासा फॉलो है। लेकिन माइकल डी सेंटा किसी से डरता वरता नहीं है, तो उसे लग रहा है कि मजाक है। कल जिएंगे आज मरेंगे और सेंटोस में सेंटा डी सेंटा का नाम करेंगे। वाह, आज के गेम में सीरियस बहुत रहा। आज हमारी बीवी, हमारी धर्म पत्नी, हमारी अर्धांगनी अमेंडा ने माइकल को धोखा दे दिया। उसके सामने वो पकड़ी गई, वो भी टेनिस कोच के साथ, जो कि बहुत शर्मिंदगी की बात रही। और इसी के चलते माइकल ने गलत इंसान से पंगा ले लिया और उसका पूरा घर उड़ा दिया। और टेबल टेनिस कोच के साथ तो कुछ हुआ ही नहीं यार, उसको तो हम लोग बाद में निपटेंगे। जब वो मिलेगा ना, उसकी ऐसी हड्डियाँ तोड़ेंगे ना, वो याद रखेगा। लेट्स सी, अभी हम लोग घर चलते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गए हैं और बहुत पंगे ले ली गाड़ी की, तो हालत चटनी हो गई है। अब फ्रैंकलिन को ये गाड़ी हमें वापस करनी पड़ेगी, वो तो कर देंगे वापस, लेकिन अभी देखते हैं। लेट्स सी, चलो घर चलते हैं, आराम करते हैं। Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot. Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people. Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on. Oh shit, I think we're about to find out. ये लोग कौन आ गए हैं भाई? कौन है ये? Do you know who I am? Do you? No. Who are you? You? I think so. Good. I know who you are. I know where you live. Who are you? I'm Frankie. License. Now, Frankie. Maybe help Mr. DeSanta here. Who am I? I think Martin Madrazo. Good boy. ओके, तो ये है मार्टिन मद्रासो। मैन, मिस्टर मद्रासो इज अ लेजिटिमेट बिजनेसमैन हु वाज रॉन्गफुली अक्यूज्ड ऑफ रनिंग अ मेक्सिकन अमेरिकन गैंग एंड अ नारकोटिक रिंग, बट द चार्जेस वर ड्रॉप बिकॉज़ ऑफ द विटनेसेस केम अप मिसिंग। स्मार्ट कैड। नाउ ओके माइकल, गॉट अ क्वेश्चन फॉर यू। ओ, did you pull an architectural, significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills? I thought the owner was banging my wife. Well, that was a strange house for a tennis coach. I wasn't thinking straight. Clearly. Yeah. Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she? Sure. Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range. Oh damn, 2.5 million ka wo bangla tha jo unne abhi uda diya hai. Lag gaye hain Michael Di Santa ke aur Franklin ke saath mein gift mil gaya bechare ko. Wo to never better. So what now? Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, alright? Oh shit. Alright, dog. Okay, dosto. Ek minute rukiye. Shanti rakhiye. क्योंकि ये एपिसोड काफ़ी इंटेंस हो गया। ओके, तो ये मिशन तो पास हो गया मैरिज काउंसलिंग का, लेकिन अभी कहानी ये हुई है कि मार्टिन मद्रासो से पंगा ले लिया है माइकल डी सेंटा ने और फ्रैंकलिन बेचारा उसके घर पे आया था उनसे मिलने के लिए,
वो फालतू में पिस गया। और अब कहानी यह है कि 2.5 मिलियन डॉलर का उन्होंने बंगला उड़ा दिया है। माइकल दी सेंटो को अब जो रिटायरमेंट लेने वाला था वो नहीं ले पाएगा क्योंकि वो पैसे उसको चाहिए। तो अब वो कॉन्टेक्ट करने वाला उसके पुराने दोस्त लेस्टर से, जो कि है मास्टरमाइंड, एक तरह का प्रोफेसर मनी हाइस्ट की तरह, जो कि इस गेम में पूरी चोरियों की स्ट्रेटजी बनाएगा रॉबरी करने के लिए। और कहानी अब मुड़ चुकी है, कहानी बदल चुकी है, कहानी में ट्विस्ट आ चुका है। तो बने रहिए इस गेम प्ले वीडियो में, इस सीरीज में। मैं आप लोग से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हमेशा की तरह ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और मैं मिलता हूँ आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए एडियोस।